प्यारे से जंगल में, जहां हर तरफ हरियाली और खूबसूरती थी, दरख्तों के बीच से सूरज की किरणें छन छन कर आती थीं। एक छोटी सी गिलहरी रहती थी। इसका नाम चंचल था, और वह वाकई अपने नाम की तरह चंचलावर शरारती थी। वह बहुत शरारती और चंचल थी। दिन भर दरख्तों पर चढ़ती, कूदती और उछलती रहती। कभी ये एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर छलांग लगाती, कभी पत्तों के बीच से गुजरती। इसकी प्यारी हंसी जंगल में गूंजती रहती। जब वह नसती तो वह सालगता जी से जंगल में खुशी के लहर दौड़ गई हो। वो कभी शाखों पर झूलती, कभी पत्तों में छप जाती। असके शरारतें कभी खत्म ना होते। वो हर वक्त कुछ नया करने के कोश में रहती। असकी छोटी छोटी आंखें हमेशा ये नई शरारत ढूंढते रहते। असकी आंखों में एक खास चमक थी, जो असके शरारतों को जाहिर करती थी। गलहरी की हंस से जंगल में खुशी फैल जाती। असकी मौज बदगे से जंगल के दूसरे जानवर भी खुश रहते। वह सबको हंसने का मौका दी थी। इसकी शरारतें और हंसी जंगल के दूसरे जानवरों को भी खुशी देती। जब वह हंसती तो दूसरे जानवर भी के साथ हंसने लगते। चंचलन सिर्फ शरारती थी, बल्कि बहुत दोस्ताना भी थी। वह अक्सर दूसरे जानवरों के साथ अपने निट्स बांटती और उनके साथ खेलती। परिंदे, खरगोशावर दूसरे जानवर उसके दोस्त थे। वहां हमेशा दूसरों के मदद करने के लिए तैयार रहती। कभी किसी परिंदे का घोंसला बनाने में मदद करती, कभी किसी खरगोश को खाना ढूंढने में मदद देती। इसके अहमद दावर दोस्त तानहारविए क्यों जैसे जंगल के सब जानवर से मोहब्बत करते थे। वह सब मिलकर एक दूसरे की मदद करते और जंगल में अमनावर खुशी का माहौल बनाए रखते। शाम के वक्त जब सूरज गरूब होने लगता, चंचला एक दरख्त की शाख पर बैठकर सूरज को देखती। वहां खूबसूरत मंजर से लित्फानंदोज होती, वर्दम भर के शरारतों के बाद आराम करती। रात को जब चांदनी जंगल को रोशन करती, चंचल अपने घोंसले में आराम से सोती। उसके ख्वाब भयातने हैं प्यारे और खुशगवार होते, जितने अस्किदम भर के शरारते। सुबह होते ही चंचल फिर से अपने शरारतों के लिए तैयार हो जाती। जंगल के दूसरे जानवर भयास के साथ मिलकर नए दिन का आगाज करते, और इस तरह चंचल गरी के शरारते और हंसी जंगल में खुशियां और मोहब्बत का पैगाम ये लाती रहती। इसके मौजूदगी से जंगल हमेशा जिंदा हदलावर खुश रहता। इसी जंगल में एक बहुत बड़ा और पुराना दरख्त था। यह दरख्त इतना कदीम था, काश की जड़ें जमीन की गहराइयों में फैली हुई थीं और इसके शाखें आसमान को छूती थीं। इस दरख्त ने कई सालों को परवान चढ़ते देखा था, और इसकी छांव में कई कहानियां जन्म ले चुकी थीं। उसने बहुत से मौसम देखे थे। खजां कैसन हरी पत्तियां, सर्दियों के बर्फ, बहार की हरियालियां और गर्मियों के पश, सब छासा दरख्त ने महसूस किया था। हर मौसम के साथ दरख्त की खूबसूरती और भींग खिड़ जाती थी। दरख्त बतदाना और समझदार था। इसके दाना इकार इसके सब्र और मुशाहिदे में छुपा था। इसने वक्त के साथ साथ बहुत कुछ सीखा था, और इसकी समझदारी की कहानियां दूर दूर तक मशहूर थीं। इसने सूरज की तपश, बारिश की खुशबू और हवा की हल्की हल्की आवाज को महसूस किया था। हर लम्हा, हर एहसास के लिए एक नियात जर्बा था। सूरज की रोशनी में इसकी पत्तियां चमकती थीं, और बारिश की बूंदें इसके पत्तों पर मोतियों की तरह चमकती थीं। दरख्त जंगल की हर आवाज को समझता था। परिंदों के चहचहाट, जानवरों के सरगोशियां, हवा के सराहट, सब छास के लिए एक मेलोडी की तरह था। इसने इन आवाजों में जिंदगी की खूबसूरती को महसूस किया था। इसके मजबूत शाखों पर परिंदे बसीरा करते। परिंदे इसके घोंसलों में अपने बच्चों को परवान चढ़ाते और दरख्तान की हिफाजत करता। अस्केश आंखें परिंदों के लिए एक महफूज पनागाही थी। इसके घने साए में जानवर आराम करते। हरन, खरगोश और दीगर जानवर इसकी छांव में सुकून पाते। दरख्तान के लिए एक मुहाफिज की तरह जवान है, धूपावर बारिश से बचाता था। दरख्त सबको प्यार करता था। इसकी को प्यार करता था। इसकी मोहब्बत बेलवेथे थी, और इसने कभी किसी से कुछ नहीं मांगा। इसकी मोहब्बत की कहानियां जंगल के कोने में गूंजती थी। दरख्त की मोहब्बत ने जंगल को एक खानदान के राह बांध रखा था। एक दिन एक छोटी सी गिलहरी, जो हमेशा खेलने में मसरूफ रहती थी, एक बड़े और कदीम दरख्त के पास आई। गिलहरी ने दरख्त की मोटी और मजबूत शाखों को देखा और फौरन उन पर चढ़ने लगी। वह बहुत तेज और फिर तेली थी, और जल्द ही दरख्त की ऊंची शाखों तक पहुंच गई। दरख्त
जो बहुत दाना और समझदार था, ने गलहरी को इस पे से देखा। उसने सोचा, कहीं छोटे सी मखलूक कितन चलाओ और खुशमिजाज है। छोटी गलहरी, तुम टहरी बहुत चंचला हो। दरख्त ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हें खेलना बहुत पसंद है ना? गलहरी ने हंसते हुए जवाब दिया। हाँ, मुझे खेलना बहुत पसंद है। मैं हर रोज नए दोस्त बनाती हूँ और उनके साथ खेलती हूँ। दरख्त ने कहा, यह बहुत अच्छी बात है। दोस्त बनाना और उनके साथ वक्त गुजारना जिंदगी का एक खूबसूरत हिस्सा है। गलहरी ने दरख्त की बात से इत्तेफाक किया और कहा, क्या हम भी दोस्त बन सकते हैं? दरख्त ने खुशी से कहा, बिल्कुल, हम दोस्त बन सकते हैं। यूं दरख्तावर गलहरी में दोस्ती हो गई। वह दोनों रोजाना मिलते और एक दूसरे के साथ कहानियां और तजुर्बात शेयर करते। गलहरी दरख्ती शाखों पर चढ़कर मुख्तलिफ जगहों की कहानियां सुनाती और दरख्तापनी हिकमताव और तजुर्बात से गलहरी को सिखाता। इनकी दोस्ती दमबद मजबूत होती गई। मौसम बदलते रहे, लेकिन दरख्तावर गलहरी की दोस्ती हमेशा कायम रही। वह हर मौसम में एक दूसरे के साथ खुशी से वक्त गुजारते। यूं उनकी दोस्ती का आगाज हुआ और हमेशा के लिए कायम रही। दरख्त गलहरी को अपने मीठे मीठे फल खिलाता। गलहरी दरख्त की शाखों पर आराम करती। वो दोनों बहुत खुश रहते। दरख्त गलहरी को दिलचस्प कहानियां सुनाता। गलहरी दरख्त की कहानियां सुनकर बहुत खुश होती। एक दिन गलहरी ने दरख्त से पूछा, दादा दरख्त, आप इतने बड़े और मजबूत कैसे हैं? मैं चाहती हूं कि मैं भी आपकी तरह मजबूत बनूं। दरख्त गलहरी की बात सुनकर मुस्कुराया। छोटी गलहरी, दरख्त ने प्यार से कहा, मजबूत बनने के लिए तुम्हें सब्र से काम लेना होगा। तुम्हें अपनी जड़ों को मजबूत करना होगा। तुम्हें हुआ बारिश और धूप को बर्दाश्त करना होगा, तभी तुम मजबूत बन सकोगी। गलहरी दरख्त की बातें गौर से सुन रही थी। इसे दरख्त की बातों से एक अहम सबक मिला। इसे समझ आ गया कि जिंदगी में कामयाबी के लिए सब्र और मेहनत बहुत जरूरी है। वो जान गई कि मुश्किलात का सामना करने से ही इंसान मजबूत बनता है। शुक्रिया दादा दरख्त, गलहरी ने कहा। आपने मुझे बहुत अच्छी बात सिखाई। मैं अब समझ गई हूं कि जिंदगी में सब्र और मेहनत बहुत जरूरी है। दरख्त गलहरी की बात सुनकर बहुत खुश हुआ। गलहरी और दरख्त की दोस्ती और भी गहरी हो गई। वो दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहते थे। वो हमेशा एक दूसरे की मदद करते और एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते थे। उनकी दोस्ती जंगल में मोहब्बत और खुशी फैला रही थी। सब जानवर उनकी दोस्ती की मिसाल देते थे। गलहरी और दरख्त ने साबित किया कि सच्ची दोस्ती अनमोल होती है।